झिरोन्यूच्या बातमीपत्रामध्ये आपलं सर्वांचं स्वागत नगर जिल्हा ऑनलाईन वकबोर्ड बोर्ड नोंदणीसाठी फेडरेशन ऑफ महाराष्ट्रच्या वतीने उम्मीद पोर्टल सेवा कार्यालयाचे उद्घाटन ऑनलाईन नोंदणी पाच डिसेंबर दोन हजार पंचवीस शेवटची तारीख उम्मीद वक पोर्टल नोंदणीसाठी नगर जिल्ह्यासाठी उ उत... कार्यालयाचे उद्घाटन माजी महापौर आजी नजीर यांच्या हस्ते करण्यात आले यावेळी मुफ्ती फैजान रफीक मुन्शी अंजुम मुल्ला इस्माइल शेख मुश्ताक सर अब्दुल सलाम फिरोज शेख इम्रान इनुस नावेद सर अख्तर इंजिनियर आदी मान्यवर उपस्थित होते उमेद पोर्टलवर नोंदणीसाठी एक केंद्रीय डिजिटल प्लॅटफॉर्म आहे जी वक्फ मालमत्तेच्या नोंदणीसाठी वापरली जाते आणि अल्पसंख्याक व्यवहार मंत्रालयाद्वारे तयार केलेली आहे या पोर्टलवर नगर जिल्ह्यातील नोंदणीसाठी अडचणी दूर करण्यासाठी तसेच नोंदणी करण्यासाठी फेडरेशन ऑफ महाराष्ट्राच्या वतीने आराम सोल्युशन कविजंग मस्जिद शेजारी औरंगाबाद रोड नगर येथे कार्यालय सुरू करण्यात आले आहे पोर्टलवर नोंदणी करणे अनिवार्य आहे यासाठी पाच डिसेंबर दोन हजार पंचवीस ही शेवटची अंतिम तारीख ठेवण्यात ता आली असून सदर सेवेच्या नगर जिल्ह्यातील मशीद दरगाह ट्रस्ट ऑनलाइन उमेद पोर्टल लाभ कार्यालयाचा पत्ता आराम सोल्युशन कवीजंग मस्जिद शेजारी औरंगाबाद रोड अहमदनगर अहमदनगर बहुत बडा इनर पे प्रोग्राम रखा इंडिया के लेवल के सब लोग मुस्लिम पसंद बोर्ड फाउंडेशन के लोग और वक्फ के लोग या और रिटायर जज साहब और जितने लोग इसमें काम कर रहे है, हैं अटेंडेंट कल सात लोग आए थे हमारे एन आर लॉन्ड पर और उनके निगरानी में कल हमने वक्फ बोर्ड का जो काम है रजिस्ट्रेशन का वो चालू किया है तो ये उसके लिए एक ऑफिस की जरूरत थी तो उन्होंने हमारी एक कमेटी तैयार करके उन्होंने फेडरेशन ने दिया है जिसके जिम्मेदार हमारे अख्तर भाई इंजीनियर है रफीक मुंशी साहब है मुल्ला मबी साहब है अपने अब्दुल सलाम भाई है और मुफ्ती मुफ्ती साहब है और बाकी और के दर, लोग हैं हमारा सब टीम इसके लिए काम कर रहे हैं मैं सबका नाम नहीं ले पाया लेकिन सब लोग हम मिल काम कर रहे हैं तो ये हर तालुके के लिए मैं अपील कर रहा हूँ कि ये जो रजिस्ट्रेशन का काम है वो सारे मिल हर तालुक़े के लोग इसको रजिस्टर हाँ पाँच दिसंबर से पहले इसको रजिस्ट्रेशन कराए और इसके लिए हमने यहाँ पे एक ऑफिस खोला है कभी मस्जिद के बाजू में तो इस ऑफिस के ऊपर सब लोग आए और जो भी आपके कागज़ की कम करती है अगर पूछे तो ये पूरी टीम मिलके ग्यारह लोगों की टीम आपको पूरा मदद करेगी और हम भी आपको ताउन करेंगे सिर्फ आपका काम क्या है कि आप लोग आए सब और आपके डॉक्यूमेंट की पूरा रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आ करें हमारी टीम आपके साथ पूरा काम करेंगे और तो उसको ऑडिट की ज़रूरत नहीं है ख़ास करके मैं बता रहा हूँ कि ऑडिट की ज़रूरत उसको नहीं बहुत से लोग ऐसा सोच रहे फोन आ रहे क्या ऑडिट करे तो रजिस्ट्रेशन होगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं है तो आप ऑडिट नहीं करते हुए रजिस्ट्रेशन पहले प्रॉपर्टी का कराए ये मैं सबको अपील करता हूँ और कुछ अगर कुछ इसमें कहा आपको ज़रूरत पड़े तो हमारे टीम के सब नंबर आपको दिए जाएंगे तो तमाम टीम वाले से आप रबता कायम करें इस ऑफिस से रबता कायम करें इस फेड्रेशन के लोगों से रबता कायम करें और ये जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाएगा इसके ऊपर फिक्र करें और ये मेरी बात हर गांव में हर खेड़े में हर घर में हर मोहल्ले में बात चलाए और ये मेरी नहीं ये टीम की नहीं बल्कि की नहीं हर हर मुसलमान की ये जिम्मेदारी है और ये सब अपनी जिम्मेदारी बूबी निभाए मैं सबको अपील करता हूँ सलाम है इनको उम्मीद पोर्टल पे अपलोड हाँ। करने में जो है तमाम ज़िम्मेदार को जो, जो तो मदरसे के मस्जिद के कब्रस्तान के भी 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 या किसी और प्रॉपर्टी के जिम्मेदार हैं, उनकी मदद की जाए दो तरीके से ये काम हो रहा है एक तो ये कि हमारा हुकूमत की तरफ से जो पाँच दिसंबर की आखिरी है उससे पहले हम चाहते हैं कि ये काम इ हो जाए और दूसरी तरफ यह कि लोग जो है परेशान हैं और उनके लिए सहूलत फराम हो तो उस हमने दूसरा अपनी तरफ से ये हेल्पलाइन सेंटर कायम किया है और इसमें यहाँ पर लोगों ने बढ़ चढ़ कर अपनी जानव से इस सेंटर के लिए पूरा ताउन फराम किया है आई टी सेल पूरा एक इफेक्टिव आई टी सेल हमने यहाँ पर ऑपरेट किया है तो आप लोगों से यही गुजारिश की जा रही है आप जो है अपने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट जो है हमसे हासिल कर सकते हैं आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपके डॉक्यूमेंट्स आप अभी जमा कीजिए और दूसरी बात यह है कि डॉक्यूमेंट्स जमा करने के बाद में आप कांटेक्ट करके यहाँ आ सकती ये एक हल है और दूसरा बड़ा हल हाँ ये है कि आप अपने मुकाम पर जो है एसेट सेल काय कर सकते हैं दो बच्चे भी अगर आप ट्रेनिंग के लिए हमारे पास में यहाँ पर भेजते हैं या आप जमा करते हैं तो हम ताल्लुका लेवल पे हर जगह पे लोगों के ट्रेनिंग का इंतज़ाम कर देंगे और ये बड़ा काम है ये हमें अपनी ज़िम्मेदारी के साथ में करना चाहिए ये बात रजिस्ट्रेशन के ताल्लुक से होगी गई तो जबकि पूरी दुनिया जो है आर्थिक और इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर रही है ऐसे दौर में ये एक जन प्रॉपर्टी है एक जनता की प्रॉपर्टी है और ये जनता की प्रॉपर्टी जनता के पास में अगर रहती है तो ये इकोनॉमिकल लेवल पर जो है वो मुल्क के लिए अम के लिए सबके लिए एक बहुत बड़ा एसेट है हम ये नहीं कह सकते कि ये सिर्फ मुसलमानों के डेवलपमेंट का सोर्स है बल्कि ये पूरे हिंदुस्तान और पूरे भारत के लोगों के डेवलपमेंट का सोर्स है प्रथम तथा ये फेडरेशन चौतुक कर दो अभिनंदन सुधा कर दो शासन आ फेडरेशन आमाज जो समन्वय साधला नगर जिले विशेष करो कौतुकास्पद भाव कारण जागतिक प्रश्नाबद्दल आत्ताच इंजिनियर अख्तरबाई बोलले त्याच्याबद्दल मी जास्त बोलत नाही परंतु हा जो समन्वय साधला याच्यातून जे वक बोर्ड वक म्हणजे काय की जे आपल्या फादरनी आपल्या ज्या आपले जे, जे दादा परदादा काय असतील ते तर त्यांनी ज्या जमिनी अलॉट केलेल्या आहेत हे कशासाठी केलेले आहे या विकासासाठी केलेले आहे तर त्या विकासाच्या जमिनीची जपवणूक कशी करावी कायद्याच्या दृष्टिकोनातून हा सगळ्यात मोठा फेडरेशनचा हेतू आहे माझं एकच विनंती आहे की याद्वारे एक व्हायला पाहिजे की तालुका लेवलला आणि ग्रामीण भागात जे कब्रस्तान आहे मशिरी आहे याचं रजिस्ट्रेशन लवकरात लवकर कसं करावं यासाठी आपल्याच तालुक्यातील किंवा तालुक आपल्या कि ग्रामीण भागातील गटातील जिल्हा परिषदचे जे चौदा गावातील एक गट राहतो एक गण राहतो त्या गाणातून एक एक विद्यार्थी जर आला तर त्याला पूर्ण हे फेडरेशन त्याला ट्रेनिंग देईल आणि पूर्ण त्याची माहिती देऊ शकेल आणि त्याची शेवटची तारीख पाच डिसेंबर आहे तर आपण शेवटपर्यंत वाट का बघायची आपण तीस नोव्हेंबरपर्यंत का करू नये हा एक प्रश्न उपस्थित होतो आणि जर खरंच आपल्याला कल्याणाची आपल्या समाजाच्या कल्याणाची आवश्यकता वाटत असेल आपल्या मनात जर तो बिंबवायचा असेल तर तीस तारखेपर्यंत हे संपूर्ण कागदपत्र पूर्ण करून फेडरेशनचं मार्गदर्शन घ्यावे नम ही नम्र विनंती झीरो न्यूज